Right. For our introductory session है, right? We're not gonna go in depth in psychology. Alright, तो let me introduce myself. ठीक है, my name is Sheriff Suzuki. Reason for the weird name is that my origins are from Japan. That's why I have that name. उसके अलावा my qualifications are that I'm an film psychology from Berry University. ठीक है, I just recently completed that. And other than that, I have been teaching Cambridge A-levels for almost like, what, 4.5 years. So, yeah, you guys will get to know me as we go along, but I'm really interested to know you about you guys, Tikanak, okay? This is the first time that you're officially going to study psychology. And I know there are expectations, and I know there are questions, queries, interest, curiosity, right? So I want to address that today, TK. I want to make sure that I get your expectations right, and I want to make sure that whatever you do encounter in A-level psychology meets your expectation. So, उससे पहले, I really want to know that, like, why you guys decided to choose this subject, jo, I don't know, not many people choose, but should choose, but like you guys are the few that have chosen. So yeah, what are your reasons to choose? Like, you can just mic khol ke bata sakte one by one. That's going to be fun. So yeah, what are your reasons for opting the subject? Abhi kisi ki awaaz aane lagi thi, ekdam band ho gayi, right? So I guess tum log ke mic muted hai. So like unmute karna padega if you want to talk. Yeah, Aisha, you're trying to you're trying to tell me which people with thoda sa awaaz aa rahi hai, itna clear nahi aa rahi. Assalamu alaikum sir. Wa alaikum assalam, Aisha. Sir, aapne sawal pucha to main iska jawab deti hu. I chose this subject because interest hai, passion hai. To isliye maine isko kiya. Interested and passionate about psychology. Zabardast. Well, that's good to hear that something's passionate about psychology, right? So passion and interest. Uske alawa, that's a very good reason. Does anyone have the same? Does everyone else have a different reason? Yeah. What are your other reasons? I would like to hear from. All right. Iram, why don't you tell me your reason? All right, we're going to wait for Aaron. Mariam, why don't you go ahead? Tell me your reason. Assalamu alaikum, sir. Like, any reason that you chose psychology? I was interested in psychology and I wanted an idea about the subject. That's why I chose it in here. Idea about the subject and you are interested in that. Okay. All right, Irene, what about you? Assalamualaikum. Okay, so I also always found psychology as an interesting subject, and ever since I found out that we could take it in A-level, so I have been really interested in it. So, and I don't know why, but I think that I'll be good in it, so that's why I chose it. So let's see. All right. Like she said, A-levels kind of like you have the first time to study it. And like some are passionate about it, kisi ke liye go to subject hota hai, they might excel in that, kyunki psychology jaisa subject tum logo se pehle nahi mila hoga, to kya pata ke you might now kind of use your key attributes, mark score karne ke liye jo pehle tum logo ko mauka na mila hoga, that could be the reason. Theek hai. All right, Safiya, what about you? Sir, I also had an interest in psychology, so I wanted to study it in A-levels. All right. You get fair enough reasons of your interest there. And Mania. Assalamu alaikum, sir. Wa alaikum salam.
It's my first time for studying psychology, and I'm a commerce student, and I do have interest in psychology. That's all. All right. So everyone is with interest, theka, and that's good to hear. Because like, I just want to make sure you guys are with me and just give us the option in time they have to choose it. Trust me, I saw that. So yeah, we're off to a good start. Because sabke paas interest hai now. Let me tell you what's gonna happen in psychology, theka. सबसे पहले दिस ए लेवल सिलेबस इज डिजाइन इन अ वे के तुम यहाँ पे 12 के 12 12 कूल एक्सपेरिमेंट्स करोगे. लाइक दे आर गोना बी यूनिक, दे आर गोना बी कंट्रोवर्शियल, दे आर गोना बी फन, दे आर गोना बी एक्साइटिंग. अगर मुझे फेस टू फेस पढ़ाने का मौका मिला तो लाइक इट वुड बी मोर इंजॉयबल. आई होप कि जल्दी मौका मिला, आई रियली होप. बट अदर देन दैट दीज एक्सपेरिमेंट्स खुद इटसेल्फ आर फन एंड यूनिक इन अ मैनर that really tells you about human nature, human behavior. But at the end of the day, it's a really small drop of psychology. Jitna bada psychology puri field hai, it's just a small introduction. Lekin yes, it's not all fun and games. Thoda bahut you have to be serious about this subject. So shuru shuru mein hum padhenge ke what's an experiment, what are the ingredients you need to make an experiment. So shuru shuru mein we are going to study the ABCs. Yes, shuru shuru mein basics of psychology ke experiments kya hote hain. How do you find people? How do you recruit people? How do you collect information from them? What are the disadvantages and advantages of collecting information from them in a manner, theek hai, that you chose? And thoda bahut we are going to sharpen your mindset ke how you as a psychology student can be different from students who are not studying psychology. How should your mindset be? How should your answer be? How should your analytical skills be? Koi banda hai tumse sawal kare, usko tum kaise, you know, like kaise shock mein de sakte ho ki tum psychology student ho? How can you blow people away? All that stuff. So shuru shuru mein theek hai na, jo tum log ko jo मजा इसके बाद अगर आएगा वो A2 के अंदर आएगा, स्पेशली एबनॉर्मल साइकोलॉजी, जहाँ पे तुम थोड़ा पढ़ोगे कि व्हाई डज डिप्रेशन हैपन, व्हाई आर पीपल स्केयर्ड ऑफ थिंग्स, राइट. उसके अलावा व्हाई डू सम पीपल हियर वॉइसेस इन देयर हेड्स, तो वो सारी चीजें, लेकिन वो सब A2 के अंदर है. तो AS के अंदर देयर गन जस्ट गन बेसिकली गिव यू 12 एक्सपेरिमेंट्स एंड उसके बारे में हमें पढ़ना होगा. लेकिन बिफोर वी गेट एक्सपेरिमेंट्स थोड़ा बहुत हमें क्या कहते हैं एक्सपेरिमेंट्स डिजाइन की तरफ पढ़ना पड़ेगा. व्हाट डू यू मीन बाय एक्सपेरिमेंट्स वगैरह वगैरह. सो लाइक आई एम जस्ट गेटिंग गिविंग अ हेड्स अप कि इट्स गोना बी फन एट द सेम टाइम बट इट इज गोना बी सीरियस बिजनेस एट द अदर एंड एज़ वेल. सो माय मोड ऑफ टीचिंग इज गोना बी आई एम गोना गिव यू रेगुलर असाइनमेंट्स, ठीक है, क्योंकि दिस इज द फर्स्ट टाइम यू आर गोना स्टडी साइकोलॉजी. सोशियोलॉजी से इससे पहले पढ़ चुके हो लेवल्स के अंदर. Some concept of sociology might help you yahan pe, lekin yeah, this is like if you don't have sociology, koi masla nahi hai, it's still gonna be friendly subjects to, you know, understand. Dusri cheez, some people do have a question ke, you know what, kya psychology understand karne ke liye do we need biology? Well, nahi, itna zyada biology nahi. If you basic concepts, and I mean very, very, very basic concepts, theek hai, jo tum Google karke samajh sakte ho. उससे ज्यादा इन डेप्थ कॉन्सेप्ट्स नहीं है. तो इट इज डिजाइन फॉर पीपल जो डिफरेंट बैकग्राउंड से आ रहे होंगे, क्योंकि इट इज पार्टली साइंस, इट डज हैव एलिमेंट्स ऑफ सोशल साइंसेस एज वेल. तो या इट्स ओके फॉर ऑल द किड्स कमिंग फ्रॉम डिफरेंट बैकग्राउंड्स. ऑलराइट, तो ठीक है. आई डोंट नो इफ यू नो बट regarding psychology, tumhare school ka college ke andar on campus there is a psychologist present, theek hai na, unka naam hai Mrs. Samra. So if you have any issues that you want to clarify, if you want to like talk about your emotions, talk about your difficulties, so psychology at the same time can be applicable to you. To tum wahan pe unse counseling le sakte ho, tum Shah Sir Imran se detail le sakte ho. So counseling is available in the campus jisko अवेल करना है. तो विद इन दिस वीक, राइट, हम इतना ज्यादा इन डेप्थ नहीं जाएंगे. वी आर गोना कीप इट सिंपल, वी आर गोना कीप इट लाइट, वी आर गोना कीप इट बेसिक, ठीक है. वी माइट कीप इट फन, लेकिन इफ यू हैव पीपल हु आर येट टू जॉइन, ठीक है, उनको बोल देना अभी कर लो, वरना अगर हम आगे निकल गए तो थोड़ा मसला होगा. तो देयर इज वन एक्टिविटी दैट आई वांट टू शेयर विद यू, राइट.
just to show you how psychology can be fun, how psychology can mess with people. So I'm going to share you something, and उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे. Which is where? तो आई एम गोना शेयर माय स्क्रीन. ठीक है ना, आई कैन शेयर द स्क्रीन. या तो आई होप यू गाइस कैन शेयर द स्क्रीन. ठीक है ना, सामने वीडियो है. तो व्हाट यू हैव टू डू इज वॉच दिस वीडियो एंड डिफरेंट वर्ड्स तुम्हारे सामने आएंगे, राइट. सो दिस इज अ स्क्रू टेस्ट. इसके पीछे भी साइकोलॉजी है. बट या लेट्स हैव फन विद साइकोलॉजी. तो व्हाट यू आर गोना डू इज दैट के वर्ड्स नजर आएंगे स्क्रीन के ऊपर एंड यू आर नॉट सपोज टू रीड द वर्ड्स. तुम्हें इतना बताना पड़ेगा कि ये वर्ड जो है किस कलर में लिखे हुए. फॉर एग्जाम्पल राइट नाउ यू सी व्हाइट. ठीक है, आई नो कि तुम सब अलग अलग बैठे हो, बट ट्राई टू डू इट एज लाउडली एज यू कैन, राइट, एंड एज फास्ट एज यू कैन. सोचना नहीं है, जो पहला दिमाग के अंदर अल्फाज आएगा वही बोलना है. सो यू हैव टू से किस कलर के अंदर वर्ड्स लिखे हुए एज फास्ट एज यू कैन, राइट. दैट्स द चैलेंज. सो लेट्स स्टार्ट. आई कैन नॉट गारंटी कि ये वीडियो स्मूथ चले, क्योंकि थोड़ा बहुत कनेक्टिविटी इश्यूज आ सकते हैं एट सम अदर एंड, तो लैग करेगा. But I hope ऐसा नहीं होगा. So let's begin. And at the end, you guys can tell me your experiences when you go through this video. All right, so that was a small test. ठीक है ना? Did any of you guys have any problems during this test, or like were you one of those unique individuals जिसको कोई मसला नहीं हुआ and like you got all the answers right? Did you guys have any problems? कोई अटका बीच में? Yes, sir. All right, who was that? Eileen. All right, so like Hadia Malik, like she's like, okay, look, she's from another planet, like she has no difficulty. ठीक है ना, Safiya, you are almost from another planet. ठीक है ना, you're थोड़ा बहुत human. Aisha Amin is also from another planet. उसके अंदर थोड़ा मसला नहीं हुआ. So normally, ठीक है ना, normally majority of the people do have a problem in this, and the reason behind this is that you know what, biologically or by nature, तुम जो भी बोलना चाहो, your brain is designed to recognize colors pehle and read later. Sorry. Your brain is programmed to read pehle, recognize colors later. So that's why, yeah, you were reading first, but recognizing colors baad mein. So like, dimag mein do answer aa rahe. You wanna say red, lekin samne green likha hua hai, so you say green. Ye kabhi kabhi dono cheeze ek saath aati hain, and you're like, grr, aise atak jaate ho. You wanna say something else, dimag mein kuch aur chal raha hota hai. But the reason behind this is that your brain is designed to read pehle and recognize colors baad mein. Reason kya iske piche? Well, as human evolved, evolution hoti rahegi, right? People got better, got better genes, got better brains, right? So the people understood ke yaar, in order to survive, we need to know ke samne kya likha hua hai. Agar danger likha hua hai, danger, so they need to understand ke danger kya matlab hai. पुराने जमाने के अंदर कलर से लोग थोड़ा बहुत समझ जाते थे कि क्या चीज खानी क्या चीज नहीं खानी. इफ इट्स ब्लैक तो जला हुआ है, नहीं खा सकते. इफ इट्स लाइक थोड़ा बहुत ग्रीन तो इट्स लाइक फ्रेश. बट नाउ दैट डजंट अप्लाई. वी नीड टू रीड थिंग्स टू अंडरस्टैंड एंड इन ऑर्डर फॉर अस टू कीप अस अलाइव. सो दैट्स व्हाई थोड़ा बहुत यहाँ पे यू गाइस वर यूजिंग योर एवोल्यूशनरी इंस्टिंक्ट्स. ठीक है. All right, apart from that, ठीक है, there are going to be many more activities, लेकिन I want to get few things out of the way.
कि योर कोर्स बुक्स, एक तो तुम लोगों की कोर्स बुक्स है राइट, दिस इज एक तो ये वाली ब्लैक वाली ठीक है, विच इज क्रेग रॉबर्ट्स वाली, इसका पीडीएफ वर्जन भी अवेलेबल है, आई एम गोइंग टू शेयर इट विद यू गाइस, एक ये वाली है. अब वो पायरेटेड वर्जन है, पायरेटेड वर्जन नहीं है, वो अलग मसला है. आई एम गोइंग शेयर दिस रिगार्डलेस क्योंकि इसके अंदर कलर्स है. तो एक ये वाला है राइट, दिस इज बाय जूलिया क्या कहते हैं रसल. And there's one another book, ठीक है ना, जो जूलिया रसल के साथ नहीं है, it's by Craig Roberts. I'm just gonna write it यहाँ पे, ठीक है, Craig Roberts. I hope you guys get that book as well, Craig Roberts की है, ठीक है ना, and it's gonna be second edition, not the first, please first edition मत लेना क्योंकि वो खत्म हो चुका है. And it is by Oxford. ये जो काली वाली किताब थी जो मैं तुमको दिखाई थी, that is by Cambridge. तो there's an Oxford version of the book as well, which is really, really, really friendly for AS. I recommend that book over the Oxford book. लेकिन कराची या सिंध के अंदर वो नहीं आती, पंजाब साइड के अंदर ज़्यादा चलती होती है. तो one is by Julia, ठीक है ना, and the other is like Craig Roberts. तो like if you remember the actress Julia Roberts, Julia वहाँ से, Roberts यहाँ पे. तो that's how you remember two authors. तो if you can get your hands on this book, get it. Or if you know someone who has this book जो पहले A-level psychology पढ़ चुका है या कोई पंजाब साइड में रहता होगा, right? Try to contact them, try to get this book, क्योंकि Wales की library के अंदर भी अभी ये available नहीं है, क्योंकि shortage आई हुई because of COVID and इसके shipments नहीं आ रहे. तो yeah, more of teaching क्या होगा, it's gonna be slides, it's gonna be basic slides, ठीक है ना, इसके अलावा we are gonna do some activity on screen, जैसा अभी हमने किया था. The slides are gonna be recorded, ठीक है, तो वो तो available हो जाएंगी, but जो class and discussions होगा, I really encourage you to take part in that as well. ठीक है, तो what about the 12 experiments, like what are they like, what are they, ठीक है ना, how are they gonna be, what क्या होगा उसके अंदर, any idea, any trailer, any क्या कहते हैं, like inside scoop and any like sneak peek. तो या these 12 experiments जो मैं बोल रहा हूँ, ठीक है ना, are divided into four different sections, four different perspective psychology. You have social psychology, ठीक है, okay, how does psychology look at people and the environment that surrounds them, that's social psychology. You're gonna have biological psychology, how can biology influence your thoughts, feelings and behavior. You can also talk about learning psychology, why do you learn things, how do you learn things, what are the habits jo tum logon ne bachpan ke andar seekhe hogi, right, how do you punish people, how do you effectively punish people, how do you effectively reward people, right, bachpan ke andar aapke upar kaun si technique aapke amygdala mein maari hui jo aapko abhi tak nahi pata hoga lekin shayad iske baad pata chal jaye. So this is learning approach, and at the end cognitive psychology ke memory kis tarah tez karte hain ya bachpan ka memory dimag ke andar kyun rehta hai, whatever you remember from your childhood, is it true or is it fake, can you really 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 be sure ke kya kehte hain that what you remember is true or not, can drawing help you concentrate in class, or does you know like coloring during class help you concentrate, uska bhi sawal ka jawab mil jayega. We're also going to find out ke kya kehte hain, how difficult is it for you to recognize emotions of other people, are you good at reading emotions, kya tum logo ke jazbaat aasani se pakad lete ho, nahi wo bhi hame pata chal jayega. So these are some of the questions that we are going to find out in psychology AS ke andar. Things are going to be slow, theek hai na, we are not going to tackle them one by one, shuru shuru mein thoda bahut ho sakta hai ki slow chal jaye, baad mein we pick up the pace, but yes, that's we are going to kya kehte hain, that's what we're looking forward to things. Theek hai, question, tum log ke O level grades aa gaye, like did you get your grades? Sir, july series ke abhi tak nahi aaye, nahi aaye, acha English का होता है. All right, guys. तो थोड़ा बहुत yes, one concern is that के थोड़ा बहुत you know like not everyone is well versed in English. So my mode of talking, communication, teaching, जो भी कर is gonna be bilingual Urdu and English. लेकिन yes, written work is gonna be English क्योंकि उसी सब language के अंदर आपका test हो रहा होगा. तो I don't understand that. ठीक है, उसके अलावा my WhatsApp जो ग्रुप बना हुआ है उसके अंदर यू कैन पोस्ट क्वेश्चंस वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है ना, 24/7 रात के 3 बज रहे हो, सुबह के 5 बज रहे हो, रात के 9 बज रहे हो, यू जस्ट वॉइस नोट अ क्वेश्चन और यू जस्ट टाइप अ क्वेश्चन, जब भी मैं देखूं आई विल रिप्लाई टू दैट. सो देयर इज नो लिमिट ऑन दैट, ठीक है, देयर इज नो लिमिट टू क्वेश्चंस, देयर इज नो लिमिट टू द टाइमिंग ऑफ क्वेश्चंस.
जब भी मौका मिले आई विल आंसर दैट. तो या अपार्ट फ्रॉम दैट कोई नोट्स वगैरह है एज सच नहीं है, मतलब आई डोंट नो डू यू नीड नोट्स, इट्स जस्ट एट द एंड आई विल जस्ट प्रोवाइड टू यू एवरीथिंग डिजिटली. तो लाइक वुडंट यू प्रेफर दैट रादर देन हैविंग स्टैक ऑफ पेपर विद यू? या यू कैन गेट देम प्रिंटेड आउट बाद में खुद से, बट लाइक नोट्स वगैरह आई डोंट थिंक यू गाइस वुड नीड देम इतना ज्यादा. ठीक है, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे जितनी ज्यादा चीजें होंगी उतने ज्यादा शायद पीपल गेट कंफ्यूज कि मुझे किस चीज को रेफर करना है. तो लाइक आई वांट टू कंपाइल एवरीथिंग इनटू वन सोर्स. तो जैसे मैंने बोला था कि दूसरी आप थोड़ी किताब खरीद लेना. माय स्लाइड्स आर डिजाइन इन अ मैनर के दे आर अ कॉम्बिनेशन ऑफ कैम्ब्रिज एंड ऑक्सफोर्ड. तो लाइक इस स्लाइड्स के अंदर सब कुछ मिल जाएगा. माई स्लाइड्स आर डिजाइन इन अ मैनर के तुम अगर बीच में कॉन्टेंट डिलीट कर दो ना एंड सिर्फ पासवर्ड और क्वेश्चन सामने रखो, जैसे ये कॉन्टेंट इसको डिलीट कर दिया, राइट, ये भी डिलीट कर दिया, ये भी डिलीट कर दिया. तो लाइक इफ यू कीप डिलीटिंग कॉन्टेंट बट इफ यू कीप द क्वेश्चन, तो पूरा का पूरा टॉपिकल बस पेपर बन जाएगा ऑफ दैट पर्टिकुलर चैप्टर. तो लाइक आई डिजाइन माई स्लाइड्स इन अ मैनर के तुम उससे कुछ भी कर सकते हो. तो the slides are gonna be go to things, main tumko slide de dunga, theek hai na, print karwa lena, doston mein baant lena, whatever, it's your choice. All right, so that's me done talking. Now I would like to hear from you guys, what are your concerns, questions, any ideas or any like thing that you wanna ask but you could not ask, you wanna ask but you're nervous to ask? Who has a cheese? मुझे पता चल रहा कि इस देर समान अटेंडिंग टू टॉक या कोई बैकग्राउंड नॉइज हो रहा होगा. आई होप नॉट. राइट, तो या आई हैव अ क्या कहते हैं, कैन यू एक्सप्लेन द एग्जाम पैटर्न साइकोलॉजी? सो ऑलराइट, आईरीन सेज के अच्छा थोड़ा बहुत रूल ये होगा कि जो भी क्वेश्चन आएंगे ठीक है ना उसको पब्लिक पे मैसेज कर देना एवरीवन पे, क्योंकि लाइक एवरीवन कैन सी द क्वेश्चन, क्योंकि कभी कभी बहुत खतरनाक सवाल होता है जो बहुत अच्छा होता है that everyone deserves to see. So Irene is like, you know, can you tell me the exam pattern of psychology? Like, what are we expected to do? And that's a very, very, very valid question, because studying alag cheez hai, exam alag cheez hai. And you want to make sure, ke, do you find yourself suitable ke tum is tarike ke exam de paoge ke nahi de paoge? So that's a very good question. All right. So there are two papers, tumhare AS ke andar, paper one and paper two, theek hai. And A2 ke andar, दो पेपर है, पेपर थ्री, पेपर फोर. तो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट पेपर वन एंड पेपर टू. पेपर वन के अंदर जो भी हम 12 के 12 एक्सपेरिमेंट्स पढ़ेंगे ठीक है, उसकी माइन्यूट डिटेल्स तुमसे पूछेंगे, भाई इसके कितने लोग थे यहाँ पे, उस एक्सपेरिमेंट के अंदर किस तरीके से डेटा कलेक्ट किया था. तो यू वुड हैव टू, यस आई एम गोइंग टू यूज द वर्ड रिमेंबर, थोड़ा बहुत रट्टा मारना पड़ेगा फॉर पेपर वन. आई नो इट्स सक्स के यार रट्टा वो भी एलेबस के अंदर, बट पेपर वन इज डिजाइन इन दैट मैनर कि थोड़ी बहुत चीजें डिटेलिंग तुम्हें एक्सपेरिमेंट्स के बारे में याद रखनी पड़ेंगी पेपर वन के अंदर. एंड पेपर वन के अंदर ऑल्सो जो तुम्हें एक्सपेरिमेंट्स याद होंगी एट द एंड ऑफ द पेपर वन, तुम्हारे पास हमेशा एक सवाल आएगा जिसके अंदर तुम एक एक्सपेरिमेंट के स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस निकालोगे कि इस एक्सपेरिमेंट के अंदर क्या फायदे थे क्या नुकसान थे. तो यू हैव टू रिमेंबर डिटेल बट यू हैव टू ऑल्सो अंडरस्टैंड इस पर्टिकुलर डिटेल का फायदा क्या है विद इन द रियलम ऑफ साइकोलॉजी एंड नुकसान क्या है विद इन द रियलम ऑफ साइकोलॉजी व्हिच वी आर गोना बी प्रैक्टिसिंग. लेकिन यस, मेनली पेपर वन इज अबाउट रिमेम्बरिंग मेमोरी स्किल्स. तो इसके लिए आई वुड एडवाइज यू टू लाइक ऑर्गेनाइज योर नोट्स इन अ मैनर के चीजें तुम्हें आसान हो याद करने के लिए, सो यू डोंट मिक्स वन इंफॉर्मेशन चैप्टर विद द अदर. मैं तुम लोग को एक वर्कशीट दे दूंगा जो जिसके तुम कॉपीज बना सकते हो, दैट तुम पढ़ते पढ़ते उसको फिल आउट कर लो ताकि वो चीजें तुम्हारे सामने ऑर्गेनाइज तरीके से हैं एंड यू डोंट हैव टू हाईलाइटेड से लेकर अंडरलाइन ना करना पड़े एग्जाम जब के लिए. बात दैट्स पेपर वन. पेपर टू के अंदर इज अ बिट कॉन्सेप्चुअल, जो हम ए लेवल वाला पेपर कहते हैं वो पेपर टू वाला ही होता है.
जो बकायदा ए लेवल जैसा महसूस होता है, जिसके अंदर माई क्रिएटिविटी, यस आई यूज द वर्ड क्रिएटिविटी, टेस्ट हो रही होगी, जिसके अंदर यू विल हैव टू डिजाइन एंड एक्सपेरिमेंट ऑन योर ओन, ठीक है. तो पेपर टू के अंदर यू आर ऑल्सो बी गना बी गिवन एन अनसीन रिसर्च, जैसे कॉम्प्रिहेंशन पैसेज है ना, अनसीन पैसेज, तो अनसीन एक्सपेरिमेंट देंगे जो तुमने आज तक नहीं पढ़ा होगा, एंड उसको पढ़ने के बाद तुमने कॉम्प्रिहेंशन पैसेज की तरह सवाल के जवाब देने पड़ेंगे. सवाल किस तरह होंगे कि यू आर गोइंग टू से कि इस बंदे ने ये एक्सपेरिमेंट के अंदर ये मेथड अप्लाई किया, पैसेज के अंदर लिखा हुआ है. नाउ दे आर गोना से कि इसके अलावा और कौन से मेथड हो सकते थे, राइट, वो तुम्हारा कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग होगा. तुम होती तो ये मेथड अप्लाई किस तरह करती, कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग होगा, थोड़ी बहुत क्रिएटिविटी आ जाएगी. तो पेपर टू कैन बी डन, उसकी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से हो सकती है बगैर पढ़े. If you just nail your basics right, paper one is the one paper jahan tak kitab leke yu aakhir waqt tak pakadna padega. Paper two not so much. Paper two depends upon solely your conceptual understanding. So that's the difference between two papers. So I'm guessing abhi tak log ko paper two acha lag raha hoga, lekin trust me, people prefer paper one zyada kyunki not many people enjoy kya kehte hain designing experiments. But those who do, वो कर सकते हो. तो देयर इज अ बिट फॉर एवरीबॉडी, ठीक है, जो रट्टा मारना चाहते हैं उनके लिए ये है, जो थोड़ा बहुत क्रिएटिव होना चाहते हैं उनके लिए दूसरा पेपर मौजूद है. तो अभी हम क्या करेंगे, वी आर नॉट गोना गो विद पेपर वन वाला कंटेंट शुरू में. आई वांट यू गाइस टू अंडरस्टैंड दैट वी आर गोना स्टार्ट ऑफ विद पेपर टू का कॉन्टेंट पहले, क्योंकि पेपर टू के अंदर कॉन्सेप्ट पूछे जाएंगे, बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ साइकोलॉजी. If you don't get that basic concepts, बारह के बारह experiment के अंदर जो language and terminology इस्तेमाल हुई होंगी, that's not gonna make sense. So for you to understand उस experiment के अंदर क्या हो रहा है, basic terminology समझनी पड़ेगी. So we are going to be spending a lot of time in paper two वाले content के अंदर, ठीक है. Once it's done, once paper two is done, ठीक है, that's gonna be the basis. Think of it this way. Algebra के अंदर अगर तुम लोग को मुश्किल होती है अभी तक, इसलिए क्योंकि तुम लोग के basis clear नहीं है, ठीक है. तो बेसिस हमें क्लैरिफाई करने पड़ेंगे. उसके अलावा मैं तुम लोग को पेपर दिखा भी देता हूँ, ठीक है, कि किस तरह दिखता है. एवरी सिंगल पेपर इज ऑफ 90 मिनट्स, पेपर वन इज ऑफ 90 मिनट्स, पेपर टू इज ऑफ 90 मिनट्स, ठीक है. एंड मार्क्स 60 है, पेपर वन के 60 मार्क्स है, पेपर टू के 60 मार्क्स है. तो आपको हर मार्क के ऊपर कम अज कम 90 सेकेंड्स मिलेंगे. तो अगर आपके एक मार्क का क्वेश्चन है तो उसके ऊपर 90 सेकेंड से ज्यादा टाइम नहीं लगाना आपने. तो थोड़ा टाइम फैक्टर तुम्हें मैनेज करना पड़ेगा. लेट मी शो यू ए पेपर वन एंड पेपर टू. वी आर गोइंग टू बी डूइंग क्वेश्चन साइड बाय साइड पैरेलल के अंदर. हम ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे सब कुछ पढ़ लिया ये देन एट द एंड पास पेपर पास पेपर पास पेपर. वी आर नॉट गोना डू दैट क्योंकि आई डोंट थिंक इट मेक्स सेंस. यू गाइस शुड बी अवेयर ऑफ द पेपर within the first week of the lesson, theek hai. To hum side pe question solve karte rahenge ki is tarike ka question aata hai isko solve karo, ya is tarike ka question aata hai isko solve karo, theek hai. To hum largely pura past paper nahi karenge shuru mein kyunki obviously tum logo ko sab kuch padhna padega iske liye, lekin thode bahut questions hum iske nikalenge and jis study se related hai wahi hum karenge. To this is paper 1, theek hai, sorry, ये पेपर वन है. इसका नाम है अप्रोचेस इश्यूज एंड डिबेट्स, ठीक है. तो दिस इज अ क्वेश्चन. फॉर एग्जांपल ये पूरा का पूरा क्वेश्चन इज फ्रॉम एंड्राडे, राइट. टू स्टेट द एक्सपेरिमेंटल डिजाइन बीइंग यूज्ड इन द स्टडी. तो तुम्हें ऑब्वियसली एक्सपेरिमेंटल डिजाइन याद होना चाहिए फॉर यू टू राइट दिस, ठीक है. मटेरियल कौन सा इस्तेमाल हुआ है, मेमोरी के ऊपर तुम्हारे ऊपर आएगा. रिजल्ट बताओगे इस एक्सपेरिमेंट का, क्या रिजल्ट आएगा, तुम्हारे मेमोरी के ऊपर होगा. सो इस तरह के क्वेश्चन आते हैं कि तुम्हें एक्सपेरिमेंट्स के ऊपर कुछ कुछ डिटेलिंग बतानी पड़ेगी, ठीक है. दिस इज अनदर क्वेश्चन फ्रॉम अनदर रिसर्च बाय सेवेरियन सिल्वरमैन. तो तुम्हें वो स्टडी याद करना होगा. सो हर स्टडी के ऊपर, हर स्टडी के बारे में क्वेश्चन है विच काइंड ऑफ रिलाइज ऑन हाउ मच यू रिमेंबर दैट एक्सपेरिमेंट वेल. एनालिटिकल क्वेश्चन इसमें थोड़े बहुत होते हैं, ठीक है ना. फॉर एग्जाम्पल एक्सप्लेन हाउ वन रिजल्ट ऑफ दी स्टडी फ्रॉम पिलियावन सपोर्ट्स the diffusion does not suppose the diffusion responsive hypothesis. So iske andar result ke sath tumhe apne logic link karna hoga. To yahan pe thodi bahut room mil jata hai for your analysis skills.
लेकिन बाग हर जगह नहीं है. दिस इज द क्वेश्चन जहाँ पे तुम्हें स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस बताने होंगे ऑफ एन एक्सपेरिमेंट. यहाँ पे रट्टा नहीं चलेगा, यहाँ पे तुम लोगों को बाकायदा एक एनालिसिस करना होगा कि ये चीज मसला क्यों है इस एक्सपेरिमेंट के अंदर और वो चीज फायदेमंद क्यों है इस एक्सपेरिमेंट के अंदर. तो ऑल दैट विल बी डन विद टाइम. तो दिस इज प्रीटी मच स्टैंडर्ड पेपर वन. दिस इज अ बिट मोर ऑब्जेक्टिव इन नेचर क्योंकि ऑब्वियसली सही और गलत इसके अंदर बाकायदा देयर्स द क्लियर डिस्टिंक्शन का सही आंसर क्या है गलत आंसर क्या है. क्योंकि पेपर्स के जो स्टडीज के अंदर जो डिटेल्स लिखे होंगे वही सही आंसर होंगे और जो तुम अपनी तरफ से थोड़ा बहुत डिटेलिंग लिखोगे वो सही आंसर नहीं माने जाएंगे. पेपर टू इज अ बिट मोर क्या फन. ठीक है कि जनरलाइज्ड का मतलब क्या है. ठीक है ना, तो यहाँ पे तुम्हें कॉन्सेप्चुअल डेफिनेशन तुम्हें थोड़ा बताना पड़ेगा. ठीक है ना, ऑर्डर इफेक्ट क्या होता है. ठीक है, यहाँ पे कोई देखो सवाल के अंदर कोई एक्सपेरिमेंट मेंशन नहीं है, बस उन्होंने कॉन्सेप्ट दे दिया कि भाई रिपीटेड मेज डिजाइन के अंदर ऑर्डर इफेक्ट आता है, तो बताओ क्या होता है. ठीक है, क्वेश्चन 7 ऑनवर्ड्स यू आर गोना हैव अनसीन पैसेजेस. सो दिस इज अ रिसर्च बाय जेनी एंड इसको पढ़ने के बाद यू हैव टू आंसर दिस क्वेश्चंस. ठीक है, सेम विद जेनेट, एक और सवाल है. व्हाट इज द इंटरव्यू, व्हाट इज द क्वेश्चनेयर, दीस आर ऑल कॉन्सेप्चुअल, तुम्हें इसके रट्टा नहीं मानना पड़ेगा. यहाँ पे तुम थोड़ा ग्राफ भी आता है, देयर इज अ बिट ऑफ मैथ इन्वॉल्व, इतना ज्यादा नहीं है, सिर्फ 4 मार्क का मैथ आता है, नॉट दैट मच बिग ऑफ अ डील. देन यहाँ पे क्वेश्चन 10 के अंदर यू आर गोइंग टू डिजाइन एक्सपेरिमेंट. ठीक है, तो या सो दैट्स गोना बी योर पेपर टू. तो आई डोंट मे साउंड ओवर इट मे सीम ओवरवेलमिंग. ठीक है, एक मिनट, आई डोंट थिंक मैं स्क्रीन शेयर किया हुआ है जो मैं बार बार बोल रहा हूँ. All right, really sorry about that, guys. So this is your paper one again. Okay. So यहाँ पे from the study of Andrade, ठीक है ना, state the experiment design being used in study. ठीक है, तो like for this question, you need to understand Andrade का experiment क्या होता है. तो state the experiment design is gonna be relying on your memory कि तुम लोगों ने क्या याद रखा हो, obviously वही चीज तुम यहाँ पे लिखोगे. दूसरा सवाल दूसरे study को refer कर रहा होगा, तो one psychological concept जो Severin Silverman से आया था. मेमोरी के ऊपर तुम्हारा रिलाय करता है. द मोर यू रिमेंबर द मोर बेटर आंसर्स यू कैन गेट फ्रॉम द स्टडी. ठीक है, वन मेथोडोलॉजिकल स्ट्रेंथ, वन रिजल्ट फ्रॉम द स्टडी, वन वीकनेस फ्रॉम द स्टडी, डिस्क्राइब द लर्निंग टास्क यूज इन मिलग्राम स्टडी. तो दिस ऑल डिपेंड्स अपॉन योर मेमोरी के तुम्हें कितनी चीजें आसान तरीके से याद हैं और कितनी इन डेप्थ याद हैं. यहाँ पे कभी कभार तुम्हें यू विल हैव रूम फॉर एनालिसिस. जैसे फॉर एग्जाम्पल तुम्हें एक रिजल्ट बताना पड़ेगा एंड यू वुड हैव टू लिंक इट विद द क्वेश्चन कि ये रिजल्ट किस तरह हमारे एक्सपेरिमेंट की एम को सपोर्ट करता है या डज नॉट सपोर्ट करता है या हाउ डज इट गो अगेंस्ट. तो वहाँ पे थोड़ा सा एनालिटिकल स्किल इस्तेमाल होगा, बट इंटायरिटी ऑफ द पेपर इज बेस्ड अपॉन हाउ मच यू रिमेंबर द इंफॉर्मेशन एंड हाउ वेल यू रिमेंबर द इंफॉर्मेशन. यहाँ पे थोड़ा बहुत एनालिसिस आ जाता है जहाँ पे यू आर गोना एक एक्सपेरिमेंट देते हैं जिसके ट्रू स्ट्रेंथ ट्रू वीकनेसेस करने को बोलते हैं. So this is an analytical question and ज़्यादातर memory के ऊपर चीज़ें rely करेंगी. Paper 2 is a bit more open. यहाँ पे तुम्हें चीज़ें याद नहीं रखनी पड़ेंगी, ये थोड़ा बहुत conceptual ज़्यादा है. ठीक है ना, quantitative data किस तरह study करने collect किया था, this is memory based. लेकिन advantage जो quantitative data का है, that's gonna be conceptual. Generalization का मतलब क्या होता है, conceptual. यहाँ पे किसी study को refer नहीं किया हुआ question के अंदर, repeated image design के अंदर क्या होता, बस बताया कि order effect आता है, ऑर्डर इफेक्ट बताना पड़ेगा. तो दिस इज कंसेप्चुअल के अगर तुम्हें कॉन्सेप्ट्स याद है तो यू कैन इजीली अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन. सेक्शन बी के अंदर यू विल हैव अनसीन एक्सपेरिमेंट जहां पे तुम्हें पढ़ने के बाद सवालों के जवाब देने पड़ेंगे, राइट. तो इट डिपेंड्स अपॉन ऊपर क्या लिखा हुआ है. तो सजेस्ट वन ओपन क्वेश्चन दैट जेनी कुड आस्क व्हेन टू इन्वेस्टिगेट मेमोरी प्रॉब्लम्स. तो डिपेंड्स अपॉन द सिनेरियो ऊपर जो लिखा हुआ है. तो यहाँ पे थोड़ी बहुत क्रिएटिविटी का रूम हो सकता है, क्योंकि वट एवर यू राइट मे और मे नॉट बी राइट, बट यहाँ पे ज्यादा सब्जेक्टिविटी इज एक्सेप्टेड. पेपर वन के अंदर सब्जेक्टिविटी इज नॉट एक्सेप्टेड, थोड़ा बहुत ऑब्जेक्टिव है कि दिस इज द राइट आंसर, उसके अलावा ऑब्वियसली आंसर नहीं हो सकता. पेपर टू के अंदर थोड़ा बहुत ऐसा नहीं है. पेपर टू के अंदर मैथ थोड़ा बहुत आता है लेकिन इतना नहीं आता, सिर्फ 4 मार्क का मैथ आएगा. ठीक है, तो ओनली जस्ट 10% ऑफ योर ग्रेड इज मैथ, यहाँ पे ज्यादा मैथ नहीं है. एंड दिस इज द क्वेश्चन जहाँ पे तुम एक्सपेरिमेंट डिजाइन करोगे. ठीक है, तो यहाँ पे तुम्हें थोड़ा बहुत क्रिएटिविटी दिखानी पड़ेगी, राइट. यहाँ पे थोड़ा बहुत अपने कॉन्सेप्चुअल स्किल्स बताने पड़ेंगे.
बट या दोनों पेपर 60 मार्क का है, दोनों पेपर का 90 मिनट्स है, दोनों पेपर के इक्वल वेटेज हैं. तो लाइक ऐसा नहीं कि पेपर टू इज मच मोर इम्पोर्टेंट देन पेपर वन, बोथ आर इम्पोर्टेंट. एंड AS के जितने भी पेपर्स हैं, A2 के जितने भी पेपर्स हैं, दोनों सबके इक्वल वेटेज है. तो 25 25 25 25 is 100%. सो या तो व्हाट एम आई ट्राइंग टू से, आई नीड वन थिंग फ्रॉम यू गाइस. ठीक है, नंबर वन, इफ यू गाइस हैव अ प्रॉब्लम विथ सेइंग योर राइटिंग व्हाट यू थिंक, एक होता है कि कुछ लोग को होता है कि जो उनके दिमाग में चीज आई है वो बता नहीं सकते एग्जैक्टली या लिख नहीं सकते एग्जैक्टली, आई वुड सजेस्ट यू टू राइट लाइक वर्क ऑन दैट, जस्ट शार्पन दैट. क्योंकि इफ यू कैन नॉट एक्सप्लेन व्हाट यू थिंकिंग वर्ड्स के अंदर, देयर इज गोना बी अ प्रॉब्लम. क्योंकि मैं, मुझे तो समझ में आ जाए, क्योंकि आई एम गोना स्पेंड वन ईयर विद यू गाइस, सो आई विल काइंड ऑफ अंडरस्टैंड के व्हाट यू ट्राइंग टू से, बट द एग्जामिनर या ही इज नॉट गोना केयर कि तुम क्या बोलना चाह रहे हो. तो अगर तुम्हारे दिमाग के अंदर कोई आइडिया है उसको लिखना आना चाहिए तुम लोग को. प्रैक्टिस दैट, प्रैक्टिस दैट स्किल, प्रैक्टिस एक्सप्रेसिंग योरसेल्फ. ठीक है, हाउ इज गोना बी माय चेकिंग, आई एम गोइंग टू चेक योर थिंग्स वेरी वेरी स्ट्रिक्ट. ठीक है, जिस तरह CIE वाले लोग करते हैं, मे बी मोर स्ट्रिक्ट हो सकता है. द रीजन बीइंग इज दैट आई डोंट वांट यू टू हैव अ फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी कि तुम पे थोड़ा बहुत यू नो व्हाट ए ग्रेड मॉक के अंदर आ गया, देन यू गो पेपर्स एंड वहां पर पता चला यू गेट अ सी. सो आई डोंट वांट टू डू दैट. ठीक है, आई विल स्कोर, आई विल चेक वेरी वेरी स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया के हिसाब से, आई एम गोना गिव यू इन डेप्थ फीडबैक. ठीक है ना, जिसके हिसाब से यू कैन यूज दैट टू मेक योर आंसर्स बेटर. ठीक है, क्योंकि साइकोलॉजी इज अ वेरी डेंजरस सब्जेक्ट. यस, आई एम गोना से इट अगेन, साइकोलॉजी बहुत खतरनाक सब्जेक्ट है. क्योंकि समझ में आया था, इसलिए खतरनाक है, क्योंकि अगर समझ में आ गया ना तो यू नॉट इतना एफर्ट नहीं लगाओगे समझने पढ़ने के लिए. क्योंकि समझ में आ गया तो सम पीपल थोड़ा बहुत हल्का लेते हैं, हाँ हाँ ऐसे ऐसे सही है, और जो चीज समझ में नहीं आती पीपल पुट मोर एफर्ट इन दैट. तो साइकोलॉजी इसलिए समझ में आता है, इसलिए लोग इतना ज्यादा एफर्ट नहीं डालते पढ़ने में, विच इज गोना बी वेरी वेरी डेंजरस लेटर ऑन. तो प्लीज डोंट ट्रीट इट एज अ लाइट सब्जेक्ट. ऑलराइट, इज आर देयर एनी अदर कंसर्न्स या क्वेरीज दैट यू वुड लाइक टू आस्क एड्रेस. Paper pattern pata chal gaya. I have a question. No, sorry. Kitne logo ne yahan pe sociology padha hua? Like, agar sociology padha hota, tum log chat karne na ek like, yes likh ke you can tell me. Sociology wale kitne bachche like O level sociology wale. ज्यादा नहीं यहाँ पर, सही है. तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन की तरफ जाएंगे. ठीक है ना, दिस वी आर गोना थोड़ा बहुत स्टार्ट साइकोलॉजी. ठीक है, बट जस्ट द बेसिक्स. सो एज आई सेड कि तुम लोग एक्सपेरिमेंट्स करोगे, राइट? सो यू आर गोना स्टडी एक्सपेरिमेंट्स, दैट्स फाइन, दैट्स जबरदस्त. बट up like you need to understand that now you guys are going to enter into that realm of psychology. So your way of thinking, your way of talking, your way of speaking, your way of expression, your way of investigating things, your way of explaining things should not be the one, yeah, should not match us tarike se jinhone psychology nahi padha. Tum log ka dimag ek alag level ke andar operate karna chahiye. To koi kehta na main experiment kar raha hu, usse hamesha ye sawal puchna ke does your experiment even meet the criteria of what's an experiment? ये पूछना, क्योंकि जो हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं एक्सपेरिमेंट, दैट्स नॉट रियली एन एक्सपेरिमेंट. एक्सपेरिमेंट क्या होता है, ठीक है ना, आसान लफ्जों में बता रहा हूँ, देन आई एम गोना रिलेट इट विद द कैम्ब्रिज सिलेबस. सी, कोई ना कोई रिजल्ट आ रहा होता है, राइट? एनीथिंग दैट्स गोना हैपन, दैट्स अ रिजल्ट. जो भी चीज हमें मिलती है, एक्सप्लोजन इज अ रिजल्ट, ठीक है, केमिकल रिएक्शन इज अ रिजल्ट, वो कोई ना कोई कॉज की वजह से आता है, राइट? And our job is to find out that cause. What is that cause? ठीक है ना? What is that cause? क्योंकि एक result के पीछे
मल्टीपल कॉजेस हो सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल योर हाइट माइट बी, तुम लोग का जो हाइट हो सकता है दैट माइट बी 5'10". व्हाई इज योर हाइट 5'10"? हो सकता है कि जेनेटिक्स, हो सकता है योर डाइट, हो सकता है योर स्ट्रेस, हो सकता है योर लाइफस्टाइल, ठीक है ना, हो सकता है एनी एडिशनल फैक्टर्स जो मैं कंसीडरिंग किया, हो सकता है यू माइट बी एक्सपोज्ड टू रेडिएशन, ठीक है ना, हो सकता है कि तुम लोग को बचपन के अंदर एक खतरनाक दवाई दे देती या तुम लोग को बचपन का सप्लीमेंट नहीं मिला, व्हाटएवर, मल्टीपल कॉजेस. एंड साइकोलॉजी कहता है कि ना मल्टीपल कॉजेस विल नॉट वर्क, मुझे एक सिंगुलर कॉज के ऊपर आना है. I want to find the cause behind the result. What is that cause? And when I need to do that, मुझे एक environment create करना पड़ेगा जो controlled होगा. ठीक है, what do I mean by a controlled environment? Imagine this. I want to do a very simple experiment. ठीक है. I want to know के कौन से सिनेरियो के अंदर तुम लोग बेहतर पढ़ोगे, स्टार्टिंग राइट. I want to find out के तुम लोग म्यूजिक के साथ बेहतर पढ़ोगे या म्यूजिक के बगैर. तो लाइक आधे बच्चे म्यूजिक के साथ होंगे, आधे बच्चे म्यूजिक के बगैर होंगे, ठीक है ना. देर गना स्टडी एंड देन देर गना गिव द टेस्ट एंड उससे मुझे अंदाजा हो जाएगा कि कौन से बेहतर है. What I need to focus is on other factors जो तुम्हारे रिजल्ट को इम्पैक्ट कर सकता है. जो म्यूजिक वाले बच्चे थे उनके उसका टेस्ट किस चीज पे था? Should it be the same test जो बगैर म्यूजिक वाले बच्चों ने दिया होगा, या उन दोनों के टेस्ट बिल्कुल अलग होने चाहिए मुझे? क्वेश्चन नंबर वन. नंबर टू, जहाँ पे एग्जाम हो क्या दोनों के कमरे सेम होने चाहिए, एज इन द सेम टाइप ऑफ रूम, या एक को मैं नोइजी बाजार के अंदर बिठा दूंगा? Right, the where the location also matters. Number two, क्या दोनों ग्रुप के अंदर मुझे एसी चलाना चाहिए या सिर्फ एक को मैं पंखे के अंदर बिठाऊंगा, एक को मैं एसी के अंदर चलाऊंगा? Temperature, lighting भी matter करेगा, right? इसी तरह there are many variables, yeah, many elements that I need to consider, जो मेरे result को impact कर सकते हैं. And if I don't take care of them, yeah, if I don't control them, they're gonna mess up my result. And at the end of the day, मुझे मेरे पास result तो आएगा, but I will not be sure कि ये result ऐसा क्यों है. हो सकता है लाइट अलग होने की वजह से हुई होगी, हो सकता है कि शोर बहुत था एक ग्रुप के अंदर, इस वजह से ऐसा रिजल्ट आएगा. सो आई नीड टू टेक केयर ऑफ ऑल दिस फैक्टर्स, टेक केयर ऑफ एडिशनल फैक्टर्स, एंड दैट्स गोना बी आवर एक्सपेरिमेंट, जहां पे वी आर गोना फाइंड द रीजन बिहाइंड दोस रिजल्ट्स, वी आर गोना फाइंड द कॉजेस बिहाइंड दोस रिजल्ट्स बाय कंट्रोलिंग फैक्टर्स जो वी डोंट वांट देम टू इंपैक्ट आवर रिजल्ट्स. वी आर गोना टेक केयर ऑफ एडिशनल फैक्टर्स. दैट इज एन एक्सपेरिमेंट. ठीक है, दैट इज हाउ यू विल डिफाइन एक्सपेरिमेंट. लेकिन आप प्रॉपरली थोड़ा साइकोलॉजिकल टर्मिनोलॉजी की तरफ जाते हैं. जो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि कॉज या रीजन, इसको हम बोलते हैं इनडिपेंडेंट वेरिएबल. ठीक है, आई वी फॉर शॉर्ट. एंड द रिजल्ट दैट वी गेट या आउटकम दैट वी गेट बिकॉज ऑफ द रीजन या बिकॉज ऑफ द कॉज इज गोना बी अ डिपेंडेंट वेरिएबल. ठीक है, बेसिकली आई वांट टू फाइंड आउट कि क्या इस आईवी से डीवी आता है या क्या इस आईवी से ये डीवी आउटकम आता है कि नहीं आता. तो बेसिकली आई वांट टू फाइंड द रिलेशन बिटवीन कॉज एंड इफेक्ट, या आसान लफ्जों में या साइकोलॉजिकल लफ्जों में आई वांट टू फाइंड द रिलेशनशिप बिटवीन आईवी एंड डीवी. दैट्स गोना बी माय एम एंड दैट्स व्हाट एवरी सिंगल एक्सपेरिमेंट इन साइकोलॉजी डज. कि इफ ह्यूमंस रिएक्ट दिस वे जो रिजल्ट है उसके पीछे रीजन क्या है, व्हाट्स द कॉज, राइट. अगर तुम्हें डिप्रेशन है द रीजन, उसके पीछे कॉज क्या है. इसी तरीके से आईवी एंड डीवी के बीच में लिंक जानने की कोशिश करते हैं. तो आई एम गोना गिव यू टू सिनेरियोस, ठीक है ना, एंड यू नीड टू आइडेंटिफाई कि आईवी इसमें कौन सा है एंड डीवी इसमें से कौन सा है. ऑलराइट,
पेरेंट्स आर डिवोर्स्ड, ठीक है, पेरेंट्स आर डिवोर्स्ड, सो द किड स्टार्ट्स टू डू ड्रग्स, ठीक है, दैट्स वन सिनेरियो. दूसरा सिनेरियो बताते हैं. A child witnessed a murder and now he has severe anxiety and trauma. So situation number one is a divorce and situation number two is the kid witnessing a murder. सिचुएशन नंबर वन के अंदर कैन यू आइडेंटिफाई कि आईवी क्या है, डीवी क्या है? एनीवन, आईवी क्या होगा, डीवी क्या होगा? टेक योर टाइम, सारा सब कुछ सामने लिखा हुआ. Achha, achha, wait. One person says that the parent divorce is the IV. One person says that the situation one is the IV and the other situation is the DV. No. Situation one ke andar IV ka DV ka ye batana hai. Main ye nahi keh raha ki one and two ke andar IV aur DV kaun sa. Situation one ke andar IV ka and situation number two ke andar IV ka. Kids doing drugs is the IDV, parent divorce is the IV, drugs is DV. All right, so yeah, the correct answer is that ke parents who are divorced is the IV, kyunki parents divorce hone ki wajah se drugs de raha na. So drugs lene ka cause kya hai? Parent divorce. And parent jab divorce hote hain to uska impact kya aata hai, effect kya aata hai, result kya aata hai, outcome aata hai? Drugs. So by that definition, you guys are right. सेकंड की तरफ आते हैं. बच्चे ने मर्डर देखा, इसकी वजह से उसको बच्चे को एंजाइटी हो गया, ट्रॉमा हो गया. आईवीडी इसमें क्या होगा? चाइल्ड विटनेसिंग is the IV and the DV trauma is the anxiety trauma is DV. Okay, all right. I would like everyone else to take a crack at it. Get money and answer the ahead. Where is IV, DV? Yeah, so you guys are right. Ke bacche ne murder dekhne ke baad hi anxiety trauma develop kiya. To anxiety trauma develop hone ka wajah kya hai? Bacche ne murder dekha. Theek hai, so like the why am I phrasing that in that manner? Ke if I say ke bacche ne anxiety develop tab ki jab bacche ne murder dekha, to iska matlab anxiety ki wajah murder witness ho raha. To like something that you can do in your head is like read the sentence out loud and skip it. Like you guys can say it however you wanna, theek hai na, taki it makes more sense to you. Kyunki shuru shuru mein like things look jumbled up, but if you like break them apart and repeat to yourself in a language that you can understand, if you tell yourself ke the anxiety and trauma is the outcome, so the anxiety and trauma outcome ka reason ya backstory is gonna be a murder witness, hence murder is gonna be the child witnessing a murder is gonna be IV and anxiety trauma is gonna be a DV. So any technique that you can use by yourself, you can, it's fine by me. But I'm just giving an example that psychology is everywhere. Tumhare ghar mein bhi hai, tumhare school mein bhi hai, tumhare college mein bhi hai, tumhare pichle wali gali ke andar bhi hai. And tumhare saath koi na koi outcome aaya hoga, right? For example, you are yourself, that's the DV. But why are you?
Well, if you're quiet, why are you quiet? If you're talkative, why are you talkative? If you're angry, why are you angry? If you're creative, why are you creative? उसके पीछे आई भी मालूम करना ठीक है ना is gonna be the goal at the end of our year ताकि you guys can find out the reasons of your personality ठीक है some might get there some might start to get there but that's gonna be the result so that's gonna be the end of the year project okay? why are you you right so that's gonna be our end of the year project you need to find out कि तुम्हारे पीछे IVs क्या होंगे क्योंकि तुम you're the DV right तुम्हारे पीछे IV क्या बारह तो या लेकिन we're not done with the CS क्योंकि the parents are divorced and the kid starts to do drugs right but हो सकता है कि you know what he met some friends when the parents were divorced क्योंकि all the time उसके पास and the friends did drugs तो क्या बोलते हैं friends की वजह से drugs करना शुरू हो जाएगा या we don't know के whether parents were divorced तो क्या कहते हैं parents जब divorced हो गए तो you know what there was no one to take care of the kid so hence the kid spent time outside of the house ठीक है ना outside of the house होने की वजह से ठीक है ना he क्या कहते हैं he did not plan his finances सही से क्योंकि अम्मी वो पूछते नहीं थे कि पैसे तुम्हारे कहाँ जाने तो obviously he bought drugs तो financial management might be the case right तो मैं बताना क्या चाह रहा हूँ कि कभी कभार इस जस्ट नॉट स्ट्रेट एंड सिंपल किसी वजह से ये होता है बीच में कुछ और फैक्टर्स आ सकते हैं या साइड में कुछ और फैक्टर्स आ सकते हैं एंड दिस एडिशनल फैक्टर्स कभी कभार टेक आवर फोकस अवे फ्रॉम द रियल पिक्चर द रियल रीजन इसके पीछे हो सकता है पेरेंट्स डिवोर्स होने की वजह से बच्चे ने ड्रग्स नहीं किया हो सकता है इसके दोस्त वर द प्रॉब्लम राइट तो हो सकता है इवन इफ द पेरेंट्स गेट बैक टुगेदर द किड्स आर स्टिल द किड माइट स्टिल डू ड्रग्स सो वन डे पेरेंट्स think that oh our kid is doing drugs because of he got divorced to woh kya pata wahan pe saath aa jaye but the kid still does drugs so now what happens to kabhi kabhi whatever you think is the IV may not be the actual IV right the actual IV might be something else so kabhi kabhi this relationship between IV and DV is not clear cut uske piche additional factors bhi involve hote hain which is going to be known as extraneous variables factors which are extra that we did not consider extra one extra like factors that are additional that what we did not consider come extraneous variables both then which we need to look out for otherwise they're going to impact our result and our entire experiment is going to be ruined so when you answer the question okay why are you you make sure you also look out for extraneous variables you can also that they also might play a role in your life okay so इसके अंदर किड विटनेसिंग अ मर्डर नाउ ही हैज सीवियर ट्रॉमा एंड एंजाइटी ठीक है ना इसके पीछे भी देयर आर एडिशनल फैक्टर्स एज वेल के ही विटनेस अ मर्डर एंड ही डेवलप अ ट्रॉमा हो सकता है दैट मर्डर देखने के बाद उसको ट्रॉमा नहीं हुआ होगा बट मर्डर देखने के बाद ठीक है ना ही एक्सप्लोर्ड द बॉडीज बाद में वहां पे बॉडीज पड़ी हुई थी देन द किड वेंट एंड लुक्ड एट द बॉडीज बाय हिमसेल्फ तो वहां पे थोड़ा और देखने के बाद बच्चे को ट्रॉमा हुआ होगा या बच्चे ने मर्डर देखा ठीक है ना बट व्हेन ही विटनेस्ड द मर्डर ठीक है ना तो क्या पता वहां पे जो मर्डरर था उसकी शक्ल मर्डरर्स फेस वाज कवर्ड इन ब्लड तो वो शक्ल की वजह से द फेस वाज स्केयर्ड जिसकी वजह से ट्रॉमा डेवलप हुआ होगा मर्डर देखते हुए ना डेवलप होगा तो अगर तो समटाइम्स एक डीवी के पीछे मल्टीपल रीजंस हो सकते हैं तो उसको हमें कंसीडर करना पड़ेगा सो दीज आर ऑल एक्सट्रेंस वेरिएबल्स द फेस ऑफ द मर्डर इज एन एक्सट्रेंस वेरिएबल राइट एक्सप्लोरिंग द बॉडी इज एक्सट्रेंस वेरिएबल सो दीज समटाइम्स मेस आवर रिजल्ट दीज समटाइम्स अलाउ अस टू से कि इसके पीछे और भी रीजंस हो सकते हैं सो दिस इज अ साइकोलॉजी वर्क साइकोलॉजी is going to work in a manner ke at the end of the day aapke piche koi aur reasons ka doubt nahi hoga psychology is going to at the end of the day make sure that you have one cause behind an effect yeah multiple causes behind an effect but multiple causes honge right that is going to be well known theek hai aisa nahi hoga ke we don't know kin dono mein se kisse ke andar se kaun sa cause hai so psychology is going to be eliminating extraneous variables at the end of the day so you can find out
what is the cause behind these effects. So poor experiment can hum yehi kar rahe honge, right? So right now this is just an introduction of psychology, because psychology kis tarah kaam karta hai, how does it operate. So it's just IV and DV and extraneous variables ke beech mein cheeze chal rahi honge. Is this concept clear between IV, DV and extraneous variable? Yeah. Are there questions behind it? Ke samajh mein nahi aaya wagera wagera. Alright, so I'm gonna end the lecture yahan pe, theek hai. And we are going to resume in the next class. Theek hai, this lecture is gonna be uploaded on YouTube, I guess. Agar koi masla hoga, theek hai na? But hum agli class mein thoda sa isko in depth proper padhenge, theek hai na? And thoda sa proper tarike se lesson start karenge, right? So see you guys tomorrow. Whenever your next class is, main dimag mein abhi tak time table nahi banaya sahi se. So tomorrow you might not have a class. I don't know. I'll confirm you. Main message kar dunga group ke andar. So see you guys in the next class. It was a pleasure teaching you guys. Looking forward to it. Love this.